हेलो दोस्तों, बैक टू माय यूट्यूब चैनल कॉमेडी शॉर्ट वीडियो में आपका स्वागत है। साला आज तो तुम्हारे खांसी हम ठीक करवा के रहेंगे। रुको आज खांसी जाल में फंस गया। भैया सिटी अब देखो मैं क्या करता हूँ। रुको जरा, सबर करो। अरे भैया आपका सामान नीचे गिर गया। इसकी माँ का दोस्तों लास्ट तक देखना, बहुत मजा आने वाला है दोस्तों इस वीडियो में। बोरे में अरे वो कुछ नहीं भैया, बकरी है। साला बकरी को बोरे में कौन रखता है? इसी तरह का वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। अबे साले वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर भी कर देना साला दोस्तों। तू मुझे शकल से चोर लग रहा है। रुक अभी फोन करता हूँ पुलिस को।